प्यारे बच्चों, देखो रूपी। रूपी को हिंदी में रुपया कहते हैं। ये भारत की मुख्य मुद्रा है। रूपी, रुपया। प्यारे बच्चों, देखो एन रूपी कॉइन। एन रूपी कॉइन को हिंदी में 1 रुपये का सिक्का कहते हैं। ये छोटी कीमत का सिक्का है। ये है 1 रुपी कॉइन, 1 रुपए का सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो 2 रूपी कॉइन। 2 रूपी कॉइन को हिंदी में 2 रुपये का सिक्का कहते हैं। ये रोजमर्रा में इस्तेमाल होता है। ये है 2 रुपी कॉइन, 2 रुपए का सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो 5 रूपी कॉइन। 5 रूपी कॉइन को हिंदी में 5 रुपये का सिक्का कहते हैं। ये आम चलन का सिक्का है। ये है 5 रुपी कॉइन, 5 रुपए का सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो 10 रूपी कॉइन। 10 रूपी कॉइन को हिंदी में 10 रुपये का सिक्का कहते हैं। ये सबसे बड़ा सिक्का होता है। ये है 10 रुपी कॉइन, 10 रुपए का सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो 10 रूपी नोट। 10 रूपी नोट को हिंदी में 10 रुपये का नोट कहते हैं। ये छोटा नोट होता है। ये है 10 रुपी नोट, 10 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 20 रूपी नोट। 20 रूपी नोट को हिंदी में 20 रुपये का नोट कहते हैं। ये हल्के हरे रंग का नोट होता है। 20 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 50 रूपी नोट। 50 रूपी नोट को हिंदी में 50 रुपये का नोट कहते हैं। ये नीले रंग का नोट होता है। ये है 50 रुपी नोट, 50 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 100 रूपी नोट। 100 रूपी नोट को हिंदी में 100 रुपये का नोट कहते हैं। ये बैंगनी रंग का नोट होता है। ये है 100 रुपी नोट, 100 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 200 रूपी नोट। 200 रूपी नोट को हिंदी में 200 रुपये का नोट कहते हैं। ये पीले रंग का नोट होता है। ये है 200 रुपी नोट, 200 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 500 रूपी नोट। 500 रूपी नोट को हिंदी में 500 रुपये का नोट कहते हैं। ये स्लेटी रंग का नोट होता है। ये है 500 रुपी नोट, 500 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो 2000 रूपी नोट। 2000 रूपी नोट को हिंदी में 2000 रुपये का नोट कहते हैं। ये गुलाबी रंग का नोट होता है। ये है 2000 रुपी नोट, 2000 रुपए का नोट। प्यारे बच्चों, देखो पैस। पैस को हिंदी में पैसे कहते हैं। ये रुपए का छोटा हिस्सा होता है। ये है पैस, पैसे। प्यारे बच्चों, देखो 50 पैस कॉइन। 50 पैस कॉइन को हिंदी में 50 पैसे का सिक्का कहते हैं। ये छोटा सिक्का होता है। 50 पैस कॉइन, 50 पैसे का सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो ओल्ड रूपी नोट। ओल्ड रूपी नोट को हिंदी में पुराना रुपया नोट कहते हैं। ये पहले चलन में था। ओल्ड रूपी नोट, पुराना रुपया नोट। प्यारे बच्चों, देखो न्यू करेंसी नोट। न्यू करेंसी नोट को हिंदी में नया नोट कहते हैं। ये नए डिजाइन का होता है। ये है न्यू करेंसी नोट, नया नोट। प्यारे बच्चों, देखो कॉइन। कॉइन को हिंदी में सिक्का कहते हैं। ये धातु से बना होता है। ये है कॉइन, सिक्का। प्यारे बच्चों, देखो करेंसी नोट। करेंसी नोट को हिंदी में नोट कहते हैं। ये कागज का पैसा होता है। करेंसी नोट, नोट। प्यारे बच्चों, देखो डिजिटल मनी। डिजिटल मनी को हिंदी में डिजिटल पैसा कहते हैं। ये मोबाइल से उपयोग होता है। ये है डिजिटल मनी, डिजिटल पैसा। प्यारे बच्चों, देखो बैंक नोट। बैंक नोट को हिंदी में बैंक नोट कहते हैं। ये बैंक द्वारा जारी किया जाता है। ये है बैंक नोट, बैंक नोट। प्यारे बच्चों, वीडियो यहीं खत्म होती है। पसंद आए तो मुस्कुराना मत भूलना। धन्यवाद।